वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में मैं आपके लिए एब्डोमिनल अस्कल्टेशन का जो भी एक मेथड रहता था उसके ऊपर एक वीडियो लेकर आई हूँ। तो आज की वीडियो के अंदर हम जानेंगे कि बच्चे की जो फीटल हार्ट साउंड है हम कैसे मेज़रमेंट करते हैं, ठीक है, क्या इसका मेज़रमेंट करने का तरीका और कैसे मेज़रमेंट करेंगे, किस इंस्ट्रूमेंट के द्वारा करेंगे। तो आइए अब हम स्टार्ट करते हैं। हार्ट साउंड को सुनने के लिए सबसे पहले आपको फीटोस्कोप की या स्टेथोस्कोप की ज़रूरत है। तो मैं आपको बता दूं कि फीटोस्कोप के ज़रिए हम फीटल हार्ट साउंड अगर आपने सुननी है या मेजरमेंट करनी है तो उसको आप कैसे रखोगे, ये हम लाइकस जो यूट्रस के कन्वेक्स पोर्शन में करेंगे, यानी कि या तो इस साइड कर सकते हैं या फिर हम इस साइड कर सकते हैं। तो इसको मेजरमेंट करने का तरीका क्या है, हम इसको ऐसे मेजरमेंट करते हैं। सेकेंडली, अगर आपके पास फीटोस्कोप नहीं है अवेलेबल तो आप कैसे यूज़ करोगे, इसके लिए आप स्टेथोस्कोप का यूज़ करोगे। स्टेथोस्कोप का यूज़ करने के लिए आपको सबसे पहले इसको ऑन ऑफ को चेक करना है, ठीक है। तो स्टेथोस्कोप के ज़रिए भी आप फीटल हार्ट साउंड को कन्वेक्स पोर्शन के अंदर हम यहाँ पे हम मेजरमेंट कर सकते हैं। पता चल गया कि जब फीटल अस्कल्टेशन मेथड है इसके अंदर हम स्टेथोस्कोप का यूज़ कर रहे हैं या उसका यूज़ कर रहे हैं, तो आपको ये पता होना चाहिए कि सबसे पहले कि जो फीटल पोजीशन है वो कौन सी होती है। दिस पिक्चर शोन इन फीटल पोजीशन आती है हमारी। अगर हम पेशेंट के राइट साइड खड़े हैं तो वो कौन सी आएगी, राइट सैक्रम एंटीरियर, राइट ऑक्सीपुट एंटीरियर पोजीशन। ऐसे ही लेफ्ट साइड में लेफ्ट ऑक्सीपुट एंटीरियर आ गई। उसके अलावा आती है आरएसपी यानी कि राइट सैक्रम पोस्टीरियर। ऐसे ही एलएसपी राइट सैक्रम लेफ्ट सैक्रम पोस्टीरियर। ऐसे ही आरएसए यानी कि राइट सैक्रम एंटीरियर। ऐसे ही एलएसए यानी कि राइट लेफ्ट सैक्रम एंटीरियर। तो ये हमारे जो फीटल पोजीशन होती है हम अस्कल्टेशन मेथड से ये पता लगाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट इसके अंदर हम क्या पता लगाते हैं, अस्कल्टेशन। दिस इज अनदर मेथड यूज इन फीटल अस्कल्टेशन मेथड। दिस इज आल्सो नोन एज डॉपलर अल्ट्रासाउंड। लोकेशन का वेराइटीज़ का पता लगाते हैं तो और इसके बारे में मदर को जानकारी देते हैं कि बच्चे की आपकी जो नॉर्मल फीटल हार्ट साउंड है वो ओके है। दिस वन इज द नॉर्मल फीटल हार्ट रेट शो इन योर पिक्चर। नॉर्मल होती है। दिस इज द नॉर्मल फीटल हार्ट रेट इन दिस पिक्चर शोन इन लाउडेस्ट फीटल हार्ट साउंड के अकॉर्डिंग देखें तो एक तो सिफेलिक प्रेजेंटेशन। सिफेलिक प्रेजेंटेशन का मतलब क्या है कि जो अम्बलाइकस के मिडवे यानी कि अम्बलाइकस के बिल्कुल बीच में लेवल ऑफ एंटीरियर सुपीरियर इलियक सुपाइन यानी कि यहाँ लाई कर रहा है बच्चा। ब्रीज प्रेजेंटेशन का मतलब क्या है कि लेवल ऑफ या लेवल विद यानी कि अम्बलाइकस के लेवल के साथ या फिर यहाँ पे है, यानी कि अगर बच्चा यहीं तक फील करे इसका मतलब क्या ब्रीच है। अगर एंटीरियर की तरफ बात करें यानी कि ये बच्चा आगे की तरफ है तो इसका मतलब क्या है कि जो एब्डोमिनल मिड लाइन है ना बिल्कुल इसके क्लोज में अगर आपको फील हो रहा है। अगर एंटीरियर प्रेजेंटेशन अगर आप बताना चाहो तो अगर ट्रांसफर्स अगर आप बता रहे हो तो एब्डोमिनल एरिया के लेटरल साइड में यानी कि या तो यहाँ करेगा या फिर इस साइड करेगा बेबी लाइन, ठीक है। इसके अलावा आती है हमारी पोस्टीरियर जो कि फ्लैंक एरिया में होता है हमारा। तो शो इन योर पिक्चर। सब्सक्राइब करना मत भूलना। मैंने इस वीडियो के जरिए आपको एंटीनेटल एग्जामिनेशन कंप्लीट विद डमी के साथ आपको बताया, ठीक है। थैंक यू एवरीवन।